वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। मैंने आज आप लोग के लिए बहुत ही अच्छी कार लाई है। इसे मैंने बॉक्स में से अभी निकाला नहीं है, अमेज़ॉन से मैंने इसको बाय किया है। ये मैं इसको आपको खोल के दिखाती हूँ मैंने आज आप लोग के लिए क्या लाया और मैं उसकी अनबॉक्सिंग आपके सामने करने वाली हूँ। ये बहुत ही रॉयल एक कार है जो कि मैं आज आप लोग के लिए लाई हूँ अनबॉक्स करने के लिए। ये कुछ खास अच्छी पैकिंग में नहीं आई है, ऐसी पैकिंग में आई है, पर कार तो जो है वो बहुत ही रॉयल है। यहाँ मैंने इसको निकाल लिया है बॉक्स में से। चलो मैं बॉक्स को साइड में कर देती हूँ। यहाँ देखिए ये इस तरीके की एक कार है। ये जो हमारी कार है ये रोल्स रॉयस कार है, फैंटम है और इसको मैंने अमेज़ॉन से बाय किया है। ये हमारी कार है, इसको मैंने 899 में ख़रीदा था और अभी शायद इसकी रेट ज़्यादा दिखा रही है। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मैं आपको इस कार के फीचर्स दिखा देती हूँ। ये जो कार है इसका जो इंजन है वो इंजन ओपन होने वाला है और यहाँ पे इसकी पीछे में डिक्की है वो भी ओपन होने वाली है। यहाँ देखिए और इसके डोर्स हैं इस तरीके के। यहाँ देखिए इसके आगे के डोर्स जैसे ही आप खोलेंगे इसके साथ में साउंड होने लगेगा। आगे के डोर्स देखिए कितने अच्छे तरीके से खुल रहे हैं, जैसा कि नाम ही इसका काफ़ी रॉयल है। और लुक देखिए आप, कलर कॉम्बिनेशन देखिए बहुत ही अच्छा है। यहाँ के आगे के डोर्स आगे की तरफ खुलने वाले हैं, पीछे के डोर्स जो हैं वो पीछे की तरफ खुलते हैं। यहाँ देखिए अंदर में इसका सिटिंग अरेंजमेंट है कुछ इस तरीके का जो रेड कलर में दिया गया है। देखिए यहाँ सिल्वर और ब्लैक का कॉम्बिनेशन है, ग्लास पे भी पीछे में भी कुछ दिया गया है सिल्वर में। ये इसकी पीछे इस तरीके की नंबर प्लेट है। ये जो कार है हमारी इसका वेट जो है ऑलमोस्ट 490 ग्राम्स है और इसमें बैटरीज रिक्वायर्ड रहती है, पर इसमें फ़िलहाल इंक्लूडेड है जो कि इसमें छोटी वाली बैटरीज जो रहती है आपकी रिस्ट वॉच वाली वो यहाँ आगे में इस पोर्शन में छोटी वाली बैटरीज 3 बैटरीज लगेगी। अभी फ़िलहाल के लिए इसमें इंक्लूड आई है, इसमें लगी हुई। बाकी जब भी आप इसमें ख़त्म हो जाएगी तो इसको आप खोल के यहाँ पे उन बैटरीज़ को इंसर्ट कर सकते हो। बाकी इसके साथ में हमें रिमोट नहीं मिला है, ये विदाउट रिमोट वाली कार है और पुल बैक सीरीज़ की कार है। इसमें आगे की तरफ आप देखिए यहाँ पे एक्चुअली मुझे थोड़ा इसका जो ये कार है थोड़ी ब्रोकन मिली है। शुरुआत में ही ऐसी ब्रोकन आइटम ही मुझे हाथ आया है। और यहाँ आप देखिए आगे मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे इसकी हेडलाइट्स जो है आगे की तरफ 2 हेडलाइट्स हैं, पीछे की तरफ भी हैं 2 लाइट्स। देखिए इस तरीके की एलईडीज़ पीछे की तरफ भी हैं। अब इसमें कोई ऑन ऑफ करने का स्विच है नहीं स्पेशली, बट आप इसको जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये पुल बैक सीरीज़ की है, तो जैसे इसको आप पीछे की तरफ पुल करेंगे तो जैसे इसे आगे जाएगी ना वैसे वैसे इसमें साथ में साउंड आता रहेगा। इसका कोई स्पीड का कुछ खास सिस्टम नहीं है, बस ये जनरली छोटे बच्चों के खेलने के हिसाब से है या फिर इसे शो पीस के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका वज़न अच्छा है वैसे तो और काफ़ी भारी है, अच्छे मटेरियल की बनी हुई है ये कार। इसको मैं आपको चला के भी दिखा देती हूँ ये किस तरीके से चलती है। ऐसे आप इसको नीचे रख के प्रेस करेंगे तो ये आगे की तरफ जाने वाली है। इसके आगे पीछे की जो लाइट्स है वो जैसे ही आप इसके डोर्स को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से जलेगी। देखिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो आप मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर से हिट कीजिए ताकि मेरे नए और इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशंस जो हैं वो आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए वेरी गुड बाय।